हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है वर्ल्ड ब्लॉग में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अपने मोटो ब्लॉग के सेटअप के बारे में। यार, सेटअप क्या होने वाला है और आपके साथ क्या प्रॉब्लम है। जो मेरे साथ प्रॉब्लम है, मेरे ख्याल से आपके साथ भी वही प्रॉब्लम होगी। ना, कहते हैं कि यार मोनो का माइक बेस्ट है या बोया का माइक बेस्ट है या अदर कंपनियों का माइक बेस्ट है। मगर मेरे ख्याल से मेरा जो है ना माइक, ये बेस्ट है। मैं इसके प्राइस बताऊंगा आपको वीडियो में। और हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। भाई आज हम बात करने वाले थे अपना माइक टेस्टिंग के बारे में कि माइक टेस्टिंग हम करने के लिए निकले थे कि मैं काफ़ी परेशान था कि माइक को लेकर कि माइक का रिजल्ट कैसे, परफॉर्मेंस इसका अच्छा हो, कि कैसे कि माइक की क्वालिटी अच्छी है। फिर मैंने काफ़ी वीडियो काफ़ी देखने के बाद एक किसी ने बताया कि भाई इसका माइक आपको लेना है तो बोया M1 ले लो, काफ़ी बेहतर है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। भाई बाहर से नॉइस नहीं देता। लेकिन मोनो को बताया ये ले लो ये ले लो, भाई वो दिखाते हैं अच्छा परफॉर्मेंस है भाई इसका, बट वो एक ही जगह चला के नहीं दिखाते। जिस तरीके से मेरा ये आप देख रहे हैं कि कितना रश है, कितना जाम है, कितना ट्रैफिक है, एक ही जगह चला के दिखाओ कि भाई कितना नॉइस ये कैप्चर करेगा। बट आप तो भाई बाकी का बंदे स्क्रीन का दिखाते हैं कि देखो इसका रिजल्ट ऐसा है, ये देखो रिजल्ट ऐसा है। भाई एक जगह आगे दिखाओ ना क्या होने वाला है, कैसा रिजल्ट है। भाई अब देखो, मैं आपको ये 200 रुपये के माइक से दिखा रहा हूँ और मुझे भी नहीं पता कि इसकी क्वालिटी क्या होने वाली है, कितना मैं इसलिए बाहर का कैप्चर कर रहा है। ये तो भाई देखने के बाद पता लगेगा कि क्या क्या कैप्चर कर रहा है। चलो चलते हैं और आप मेरे को कमेंट करके बताओ भाई माइक कैसा है। ये तो भी देखो वाइजर खराब है, 50 यानी कि 60 स्पीड में तो ये किया मैंने अपने हेलमेट का शीशा बंद, और ये देखते हैं कि कैसा इसका रिजल्ट है। अभी देखो गाड़ी जा रही है 100 की स्पीड में, और आप मेरे को बताना कि भाई वॉइस कैसी लगी इसकी। भाई ये गए हम 100, 110। खैर यार, अगर 200 रुपये का माइक है तो क्वालिटी तो भाई थोड़ी हल्की होगी। मतलब कि यार वो इतने महंगे महंगे माइक दिखाने के बाद भी क्वालिटी मेरी समझ से बाहर है भाई। उनकी क्वालिटी दे रहे हैं, क्या क्वालिटी है भाई, ये तो बताओ। क्वालिटी कुछ है नहीं।
आप मेरे को बताना यार, अगर ये माइक आपको अच्छा लगा तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि ये मेरे को कितना का पड़ा। मैं आपको सही बताऊं इसकी प्राइसिंग के बारे में, तो आप भी यार हैरान हो जाओगे कि इसका प्राइस क्या है। यार इसका प्राइस इतना बुरा भी नहीं है। ये मेरे को पड़ा है 119 रुपये का, और 20 रुपये डिलीवरी चार्ज, यानी कि टोटल 139 रुपये का मेरे को ये माइक पड़ा है आके। तो इसी के चक्कर में मैं आया था कि चेक करने के लिए, भाई देखते हैं कि रिजल्ट क्या होने वाला है, और मैं आपको बता दूंगा कि किस तरीके से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, तो का रिव्यू कैसा है या क्या है। बाकी मैं इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि आप इसे वहाँ से बाय कर सकते हैं। सस्ता है काफ़ी अगर आप लोग। खैर अभी हम चलते हैं घर की तरफ, और इतने ट्रैफिक में, इतनी हवा में, और इतने अच्छे मौसम में देखते हैं कि हमारी आवाज़ किस तरीके से आ रही है। भाई मेरे जो गाड़ी है इसका इंजन भी इतनी आवाज़ कर रहा होगा, और बाहर का शोर भी देखो काफ़ी अच्छा आ रहा होगा। मैं तो इतना लाउड नहीं बोल रहा हूँ जितना बाहर का मुझे शोर सुनाई दे रहा है। और आपको बता दूं कि भाई जिस तरीके का मुझे ये सुनाई दे रहे हैं भाई हॉर्न वगैरह, अगर इस यार दोस्तों, अगर आपके पास बोया है, गोप्रो है, और आपकी साउंड क्वालिटी अगर बेस्ट है, तो यार मेरे को भी बताना कि हेलो दोस्तों, उम्मीद है कि आपने वो वीडियो देखा होगा। कि पूरी वीडियो देखने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैंने वो जो लास्ट वाली वीडियो है कि उसमें मैंने अपना माइक का इस्तेमाल किस तरीके से किया। माइक को मैंने अपने फ़ोन में कनेक्ट करा। कनेक्ट करने के बाद मैंने अपना रिकॉर्डिंग खोला। रिकॉर्डिंग खोलने के बाद मैंने भाई उसमें अपनी वॉइस रिकॉर्ड करी। वॉइस रिकॉर्ड करने के बाद जब भाई मैं अपनी वॉइस रिकॉर्ड कर रहा था ना, तो ये माइक बिल्कुल मेरे फेस के सामने था। फेस के सामने के बाद सबसे बड़ी बात तो यह है कि मेरी खुद की नॉइस इसने कैप्चर नहीं करी। और दूसरी बात, रोड पे इतना शोर था और इतनी ठंड थी, इतनी तेज़ हवा चल रही थी कि इसने उस चीज़ को भी बिल्कुल भी रिकॉर्ड नहीं करा है। सबसे बड़ी बात यार यह है कि इतना शोर होने के बाद मैंने और मोटो व्लॉग वालों को देखा यार, वो अपना माइक टेस्ट करते हैं, वो ऐसी जगह चले जाते हैं जहाँ बिल्कुल भी गाड़ी नहीं होती। मैंने यार इतना शोर में, इतना ट्रैफिक में मैंने यार इस माइक को चेक करा। मेरे को जो क्वालिटी ना वो बिल्कुल बेस्ट नज़र आई है। यार आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। नाउ